नमस्कार दोस्तों, कृष्णा ड्रग एजेंसी में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में फुल रिव्यू करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और वीडियो को स्किप नहीं कीजिए। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो है कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। दोस्तों, यह 100 ml की पैकिंग में आती है, जिसका कीमत 109 रुपया 45 पैसा है। यह सिरप अल्कोहल फ्री और कोडिन फ्री है। यह सिरप फाइजर कंपनी बनाती है। चलिए दोस्तों, जानते हैं इसका कंपोजिशन। तो दोस्तों, इसका कंपोजिशन है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरोफिनरामाइन, फिनाइलफेरामाइन, मिलिएट सिरप। इसका उपयोग सूखी खांसी, अस्थमा, नाक से पानी आना, छींकाना, सर्दी जुकाम में इसका उपयोग किया जाता है। चलिए दोस्तों, जानते हैं इसका डोज। तो दोस्तों, इसका डोज सामान्यतः वयस्क के लिए 10 ml दिन में 3 बार आप दे सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम को। यह दवा आपको किसी भी मेडिकल शॉप पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगी और यह सोर थ्रोट के लिए भी बहुत ही अच्छा दवा है। चलिए दोस्तों, जानते हैं इस सिरप का कुछ साइड इफेक्ट। तो दोस्तों, इसका साइड इफेक्ट है जैसे नोजिया, वोमिटिंग, हेडेक दिखे तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर का सलाह जरूर लें और यह सिरप आप अपने डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार ही लें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन को दबाना न भूलें।